रहीम। मेरा नाम मोहम्मद फाजिल है। मैं मलाकन एजेंसी का रहने वाला हूँ। मेरे मोहरों और मोहरों का तकलीफ था। मोहरों के साथ साथ 4 रगें भी बंद थी। उधर डॉक्टर ने बताया कि ऑपरेशन के बगैर ये नहीं होता है। फिर मैं यहाँ आया और उन्होंने बहुत अच्छी तरीके से हमारे इलाज कराया। और इंशाल्लाह जब भी जाता हूँ तो अब भी मैं ठीक हूँ इंशाल्लाह। और बिल्कुल मेरा दर्द तकलीफ सब ख़त्म हो गया। ठीक है, लोगों को आप क्या कहते हैं? हाँ जी, हाँ, लोगों को ये बताऊंगा, सारे लोगों को मैं ये बताता हूँ कि वहाँ चले जाओ और अच्छे तरीके से अपना इलाज कराओ। ऑपरेशन बहुत मुश्किल है। खुद मुझे डॉक्टर ने बताया था कि ऑपरेशन करो, लेकिन आपको ख़तरा है ऑपरेशन में। तो मैंने यहाँ आया और इंशाल्लाह मैं बिल्कुल यहाँ से जब जाता हूँ तो मैं अपने आप को बहुत ठीक और अच्छा 100% सेहतमंद तस्वुर करता हूँ। शुक्रिया।